बल्कि ये ऐसे अरे इतने सारे चालू ही था ना नहीं, ऐसे रूम में 4 एसी होने चाहिए क्योंकि अरे आपका रूम में भी मतलब ठंडा हो जाता है भाई काफी, ये बंद हो गया ना वो वाला। लोग अच्छा हाँ शायद नहीं भाई इतना हो जाता है वो एसी दूसरा वाला क्या उसकी Ready? जान निकल गई तो बड़ा आटली ठंडी में तकाल क्यों फरमा कैसे रेडी सर? ओके रेडी रोल। आपको माइक पे ही देखना है, ठीक है? इधर उधर कैमरे पे हाँ आप अपने फील्ड में रहिए, आप अपने उसमें, ठीक है? क्यों ऐसा लेफ्ट वायर वाला लेफ्ट। तो क्या हो गया किसको पता नहीं चलेगा नहीं ठीक है, चलो ठीक है, अच्छा है। लो कैप और बहुत ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा हो गया बस। हाँ ठीक है, ओके ओके।